दिस इज़ डॉक्टर महबूब शाहनवाज और आप लोगों का स्वागत है एशियन ईएनटी केयर स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल बेगमपेट हैदराबाद में। अभी हम चर्चा करेंगे टिनाइटस के बारे में। यानी टिनाइटस उसके लिए कहते हैं जो कान के अंदर शोर होता है, जो बाहर की आवाज़ नहीं होती है। जब बाहर से कुछ आवाज़ नहीं आती और कान के अंदर आवाज़ ऊंची आवाज़ बढ़ जाती है, एक कान में या दो कान में या सेंटर ऑफ द हेड में, उसको कहते हैं फैंटम टिनाइटस। कई सालों से इस पर रिसर्च होता जा रहा है और रिसर्च के मुताबिक कई थीरीज इसके आए हैं, लेकिन असल थीरी वो है कि 30% टिनाइटस वालों को हियरिंग लॉस नहीं रहता। पहले की थीरी ये थी कि हियरिंग लॉस की वजह से टिनाइटस आता था, लेकिन 30 से 35% लोगों को बगैर हियरिंग लॉस के टिनाइटस आता है। अभी लेटेस्ट रिसर्च ये फाइंड आउट करती है कि इसका पूरा नुमाइंदा ऑडिटरी कॉर्टेक्स यानी ब्रेन के एक हिस्से में आता है। जो भी हम सुनते हैं कान से वो ब्रेन में जाता है और उधर ही ब्रेन में इंटरप्रिटेशन होता है। इसको बोलते हैं ऑडिटरी कॉर्टेक्स यानी हियरिंग टोनोटॉपिसिटी। जैसे कॉक्लिया होता है कान के अंदर, जो ट्रांसमीटर होता है जिसके 16,000 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी होती है, वो पूरे फ्रीक्वेंसीज का डिसाइफर होता है ब्रेन में यानी ऑडिटरी कॉर्टेक्स में। सो इसको कहते हैं टिनाइटस। यानी 0.8 बिलियन पॉपुलेशन पूरी दुनिया में ये टिनाइटस का शिकार है और इसका कोई इलाज नहीं है। कई मेडिसिन इस पर ट्राई किए गए हैं और मेडिसिन उस हद तक काम करेंगे जो पहले 4 या 5 महीने में जिसी को टिनाइटस शुरू हो जाता है, जिसको यूनिलैटरल टिनाइटस आता है यानी एक ही कान में टिनाइटस आता है, या कोई सर्दी की वजह से भी टिनाइटस आ सकता है, तो इसके लिए मेडिसिन्स मुनासिब हैं और मेडिसिन्स दिए जाते हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, टिनाइटस को एक दूसरे स्थान पर पहुंचा जाता है यानी स्टेज 2 या स्टेज 3 टिनाइटस में चले जाता है। उधर ज़्यादातर से मेडिसिन्स की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि पेशेंट को टिनाइटस इतना ज़ोर का हो जाता है कि वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो टिनाइटस के लिए डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है। टिनाइटस के लिए कौन से फ्रीक्वेंसी में टिनाइटस आता है, इसको असेसमेंट करने के लिए इसको कहते हैं जो एशियन ईएनटी डायग्नोस्टिक, जो साउथ इंडिया में सबसे बड़ी ईएनटी, एक सबसे बड़ी ईएनटी महत्वपूर्ण ईएनटी सेंटर माना जाता है। इधर सबसे उम्दा प्रोग्राम टिनाइटस का एक इंस्टीट्यूट जैसे चल रहा है। इधर है टिनाइटस डायग्नोस्टिक स्टेशन करके। टिनाइटस स्टेशन में हर टिनाइटस पेशेंट के लिए अपनी अपनी फ्रीक्वेंसीज को डिसाइफर करते हैं कि एग्जैक्ट फ्रीक्वेंसी में जहां उनको टिनाइटस आता है। तो वो डायग्नोसिस करने के बाद, यानी किसी को 2200 हर्ट्ज पे टिनाइटस आता है, किसी को 6900 हर्ट्ज पे आता है, तो 250 हर्ट्ज से पकड़ के यानी 100 हर्ट्ज से पकड़कर 13,000 हर्ट्ज तक का इनकी एक एक हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी में इसको असेसमेंट करके टिनाइटस का एक प्रोफाइल बनाना चाहिए। टिनाइटस का प्रोफाइल बनाने के बाद इसका क्या होता है कि इसके बाद इसकी ट्रीटमेंट का मकाम पहुंचा जाता है। जिनको मेडिकेशन देना चाहिए उनको मेडिकेशन देंगे। इसके अलावा अकोस्टिक न्यूरो मॉड्यूलेशन थेरेपी करके एक ख़ास थेरेपी आई है जो एशियन डायग्नोस्टिक क्लिनिक ईएनटी केयर बेगमपेट हैदराबाद में इसकी अवेलेबिलिटी है। ये पूरा प्रोग्राम होते हैं 4 मॉड्यूल्स, और इसका मॉड्यूल्स होते हैं टोनल, मास्किंग नॉइज़, एनवायरमेंटल साउंड्स और म्यूज़िकल फिल्टर्ड म्यूज़िकल थेरेपी होती है। इन चारों थेरेपी को एक टैबलेट के ज़रिए या एंड्रॉयड फ़ोन के ज़रिए डाल के पेशेंट को कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी दिया जाता है, जिसमें पेशेंट को किस तरह रिलैक्सेशन करना वो भी सिखाया जाता है। और ये पूरे 4 मॉड्यूल्स पेशेंट के उन टैबलेट में डाल के उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, कॉल्ड एज टिनाइटस रीट्रेनिंग थेरेपी। इस थेरेपी के बाद पेशेंट को वो डिवाइस दिया जाता है जो 6 या 8 महीने वो पेशेंट को यूज़ करना चाहिए। जब पेशेंट इसको यूज़ करेगा तो काफ़ी महसूस होएगा कि उसका टिनाइटस का फेस शिफ्ट हो गया है और काफ़ी वो टिनाइटस को बर्दाश्त कर सकते हैं। ये भी बताना चाहता हूँ कि टिनाइटस के लिए पूरा क्यूर नहीं है, लेकिन टिनाइटस के लिए अक्सर मैनेजमेंट है और काफ़ी मैनेजमेंट प्रोटोकॉल से सक्सेसफुल होते हैं। और आपके लिए अगर टिनाइटस है तो आपकी जांच चाहिए, तो एक्सपर्ट ऑडियोलॉजिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट और ईएनटी सर्जन्स और न्यूरोलॉजिस्ट इधर मौजूद हैं एशियन ईएनटी केयर में, जहां आकर आपकी पूरी जांच होकर आपका जो ट्रीटमेंट है और जो मैनेजमेंट है उसको पूरा आपको दिखाया जाता है
और डिवाइसेस भी अवेलेबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं अपने घर पे और पीरियडिकल फॉलोअप करके रिपीटेशन करके इसका पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। टिनाइटिस के लिए क्यूर नहीं है, लेकिन टिनाइटिस के लिए काफ़ी अच्छे मैनेजमेंट टेक्नोलॉजीज़ आए हैं। उसका नाम है टिनाइटिस ट्रियो और जिससे जांच की जाती है उसको कहते हैं टिनाइटिस स्टेशन। शुक्रिया आप लोगों का, डॉक्टर महबूब शाहनवाज।